तुम इसको पकड़ लो, इसको पकड़ लो। हाँ ऐसे ही बैठा दो। पकड़ पकड़ के चलाओ, पकड़ के चलाओ, इसको अच्छा लगेगा। हमारा बेटा चलाता था। यहाँ पे रख दो ना, आगे बैठा दे। हाँ बैठा दो। हाँ वो गिरेगा नहीं, बैठा आगे बैठा दे। सही से बैठा बाबू, पकड़ के रखना, गिर ना जाए। बहुत सुंदर लग रहा है, बहुत क्यूट। बस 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 हो गया।